आज मेरे पास आया है Realme का 15X जो है टॉप टियर वाटरप्रूफ फोन। इसके अंदर आपको मिलेगी IP रेटिंग 69 प्रो जो है टॉप टियर वाटरप्रूफ एंड 7000 mAh की टाइटन बैटरी, 80 वॉट फास्ट चार्जिंग। फोन के अंदर मिलेगा अपन को मिलिट्री ग्रेड शॉक रेजिस्टेंट एंड AI एडिट जिनी। 50 मेगापिक्सल सोनी रेयर कैमरा होने वाला है इसके।